चलिए आज हम इम्यूनिटी पावर का होममेड कफ सिरप बनाते हैं। इसको बनाने के लिए एक ऑरेंज या किन्नू लेंगे, इसको बीच से काटेंगे, बीच से इस तरह से 2 भाग कर लेंगे। अब हम इसके बीज निकाल देंगे, सारे बीजों को हटा देंगे। और इसको गैस पर एक जाली रखकर इसको रख देंगे। अब इस पे आधी चम्मच हल्दी और आधा चम्मच ये काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। और 2 चम्मच शहद और इसका दूसरा पार्ट जो है उसी के ऊपर ढक देंगे और तेज आंच करके इसको भूनेंगे। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। अब ये देखिए भुन गया है। इसका अब हम जूस निकाल लेंगे। इसको बड़े बच्चे सभी पी सकते हैं। गला दर्द, खांसी, ये काफ़ी आराम देता है। तो बार बार कफ सिरप पीने से सही है आप इस तरह से घर में होममेड कफ सिरप घर में बनाइए और पीजिए और बच्चों को भी पिलाइए।